दोस्तों आजकल अगर हम किसी भी नई जगह पर जाते हैं और रास्ता भटक जाते हैं या हमें रास्ता नहीं पता है तो हम गूगल मैप की हेल्प लेते हैं। वो हमें हमारी मंजिल तक पहुंचाने में मदद करता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि गूगल मैप पर जो आवाज़ हमें सुनाई देती है वो किसकी है? ये आवाज़ करेन जैकबसन की है, जो कि एक ऑस्ट्रेलियन महिला है। करेन न्यूयॉर्क की एक एंटरटेनर है। करेन की आवाज़ सिरी में भी है। सिरी एप्पल का पर्सनल असिस्टेंट है जिसे iOS, macOS जैसे डिवाइसों पर सुनकर निर्देश लेने के लिए बनाया गया है।